आपने अपनी डाइट में ऐसे फूड्स जिनसे क्रॉनिक इन्फ्लेमेशन होती है बॉडी में, वो फूड्स अवॉइड करने हैं टू प्रिवेंट लॉन्ग टर्म डैमेज। इन्फ्लेमेशन एक बहुत सीरियस कंडीशन है दैट कैन कॉज इश्यूज रिलेटेड टू डाइजेशन, स्किन, जॉइंट्स एंड आपकी मेंटल हेल्थ भी खराब हो सकती है। कुछ मेन इन्फ्लेमेशन कॉजिंग फूड्स जो हैं लाइक वेजिटेबल एंड सीड्स ऑयल, जैसे कि सोयाबीन ऑयल, कॉर्न ऑयल, कनोला, cotton seed, sunflower, safflower, grape seed, flax seed. Then we have soft drinks जैसे कि sugary drinks, energy drinks, fruit juices, sweetened teas and coffees, ये सब slow poison है। Fried foods जैसे कि fried chicken, nuggets, in fact all kinds of deep fried foods, उन सब से इन्फ्लेमेशन होती है। Refined grains जैसे कि white bread, rice and pasta.